बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैर आफियत से होंगे। मोहम्मद यूसुफ बात करूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म और डेरा गादी खां से। और सबसे पहले मैं अपने भाइयों का दोस्तों का दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ जो मेरे दोस्त मेरे भाई मेरे वीडियो दिलचस्पी से देखते हैं। तमाम अपने भाइयों का दोस्तों का दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। मेरे दोस्त मेरे भाई मेरी वीडियो मेरी गुजारिश है शुरू से रखना, आपने एक एंड तक आपने कंप्लीट आपने देखनी होगी, क्योंकि एक मैं आपको बहुत ही बड़ा एक आपको रेवड़ आपके फ़ायदे के लिए आपको दिखा रहा हूँ। अच्छा रेवड़ मैं आपको दिखा रहा हूँ, यकीनन आपके फ़ायदे के लिए रेवड़ मैं आपको दिखा रहा हूँ। आपको बहुत एक अच्छा एक पसंद आएगा। अगर मेरे भाई आपने मेरा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें बिस्मिल्लाह गोट फार्म, साथ ही घंटे के निशान को प्रेस करके आल पे कर लें, ताकि मज़ेदार वीडियो मैं अपने भाइयों को अच्छी दिलचस्पी से वीडियो बना के दिखाता रहूँ। मेरे भाई मैं आपको एक लाट एक ऐसी एक अहम लाट आपको बना के दिखा रहा हूँ, जिसमें नस्ल जो आ रही है ना प्योर मक्खी चीनी सिर्फ नस्ल आ रही है। इसमें और कोई भी नस्ल नहीं है, सिर्फ इसमें मक्खी चीनी 2-3 नस्लें हैं। और इसमें ब्लैक वाली भी है और ब्राउन वाली भी है, खट्टा मक्खी चीनी कलर भी है। बकरियों का पहला सुबह दूसरा सुबह और अच्छी क्वालिटी वाली बकरियाँ, जिस मेरे दोस्त ने अच्छी फार्मिंग अच्छा बिजनेस अच्छा काम एक अच्छा कारोबार करना चाहता है ना, ये सर उनके लिए सबसे बेस्ट है। क्योंकि ये बकरियां जो है ना मक्खी चीनी सबसे अहम फार्मिंग इसी से स्टार्ट की जाती है। अगर आप बकरियां रखते हैं ना मक्खी चीनी ना, इसमें मेरे दोस्त इसमें बहुत एक इजाफा फ़ायदा होता है। ये मक्खी चीनी ऑल पूरे पाकिस्तान में किसी भी कोने पे आप भारत के रखना चाहते हैं ना, आप रख सकते हैं, कोई मसला मिसाल नहीं है। ये हाट होते हैं, मौसम के लिहाज से सही होते हैं। एक अच्छा मौसम जो है ना ये कवरेज कर लेते हैं, सर्दी गर्मी भूख प्यास कोई भी जिस तरह के भी मौसम है ना ये बर्दाश्त कर लेते हैं। बकरियां टोटल तादाद के हिसाब से मेरे भाई मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ ये 45 बकरी की लाट अल्हम्दुलिल्लाह बहुत एक बड़ी लाट आपको VIP लाट आपको दिखा रहा हूँ, जिस मेरे दोस्त ने एक अच्छी फार्मिंग करें उनके लिए सबसे ज़बरदस्त है। सिर्फ मैं आपको 2 दिन का आपको टाइम दे रहा हूँ, 2 दिन के अंदर आप आए डेरा गादी खां बिस्मिल्लाह गोट फार्म से, आप एक मुनासिब सस्ती खरीदारी कर लें। ये बकरियाँ मैं आपको देने वाला हूँ 10,000 फ़ी बकरी आपको सस्ती देने वाला हूँ। मक्खी चीनी और बकरी माशाल्लाह इतना हैवी क्वालिटी की बकरियाँ ना, प्रेग्नेंट और गब्बन बकरी 10,000 फ़ी नग मैं आपको सस्ता दूंगा। जब रेट बताऊंगा यकीनन आप लाट की लाट आप उठा लेंगे। रेट सुन के आप मुझे लाजमी कमेंट में आगाह करना, क्या मैं रेट ज़्यादा जो कम है जो भी सीन है आप मुझे लाजमी बताना। मेरे भाई चीज़ें आपके सामने बहुत ही जल्द आप रब्ता करना, आपको इतना मुनासिब दे रहा हूँ ना, आपकी सोच से ज़्यादा मुनासिब, क्योंकि अभी आप खरीदारी करने के फार्मिंग करना चाहते हैं आपको अभी ना रेट बिस्मिल्लाह गोट फार्म से आपको बहुत इंतहाई और मुनासिब सस्ते मिल रहे हैं। अगर जितना आपके पास मेरे भाई गुरफत है, जितना आपके पास गुंजाइश है ना, आप उसके मुताबिक रखें। लाजिम नहीं आप लाट उठा लें, अगर 10 रखें 15 रखें 20 रखें आप रखें, लेकिन अपना कारोबार में अपने बिजनेस में ना बहुत एक फ़ायदा है। टोरी रहे मेरा कहने का मतलब यही है मेरे भाई, एक अच्छा सेटअप बनाएं, अच्छा कारोबार करें और बहुत ही फ़ायदा होगा। ये बकरियां पहले सुबह में दूसरे सुबह में आ रही है, इसमें कोई भी बूढ़ी बकरी नहीं है, हर बकरी अल्हम्दुलिल्लाह नौजवान और यंग बकरी है। चीज़ें आपके सामने हैं और मुंह से क्या है 2 दान 4 दान बकरी का पहला सुबह दूसरा सुबह सब की सब इसमें कम फार्म और प्रेग्नेंट बकरियाँ। इसमें मैंने आपको बकरा नहीं दिखाया, वो किस वजह से नहीं दिखाया, क्योंकि अगर इसमें बकरा हम छोड़ते हैं क्योंकि बकरी को वो तंग करता है, ये बच्चे गिरा देती हैं, इस वजह से मैंने बकरा आपको नहीं दिखाया, क्योंकि ये सब के सब प्रेग्नेंट बकरी हैं। बाकी चीज़ें आपके सामने इसमें कम से कम दिन के जो है ना कम से कम 1.5-2 महीने की ही है। बाकी है कम फार्म, इसको दोबारा क्रॉस करने की कोई ज़रूरत नहीं ना, अभी ये दोबारा कोई बकरी क्रॉस हुई है। बाकी बकरा भी आपको अलग से मिलेगा। लोकेशन डेरा गादी खान है, जामपुर रोड पौलशेरा बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे आप आ जाएँ, सस्ती मुनासिब ख़रीदारी कर लेना मेरे भाई। बाकी चीज़ें आपके सामने बहुत ही जल्द रब्ता करें। हैवी क्वालिटी की बकरियां मक्खी चीनी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त है। ये भी मुझे काफ़ी दोस्तों की रिक्वेस्ट थी, यार यूसुफ भैया मैं मक्खी चीनी को बड़ी एक लाट में दिखाएं और अच्छी क्वालिटी वाले। मेरे दोस्त मैं आपको एक लाट आपको VIP लाट अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आपको दिखा दिया। ये लाट आपके मतलब की है, बहुत ही जल्द रब्ता करें। अगर ये लाट आप रुकवाना चाहते हैं आप मुझे बयाना भी लगवा के आप लाट की लाट आप रुकवा सकते हैं। अगर खुद आना चाहते हैं अच्छी बात है, मोस्ट वेलकम, आए हमें खिदमत
खदमात करने का मौका दें, खुद भी आप आके विजिट कर सकते हैं। अगर लाट उठाएं, लाट का एक रेट होगा, अगर अपनी मर्ज़ी के लेते हैं उसके मुताबिक रेट होगा। और बाकी पाकिस्तान के जितने भी गोट फार्म है ना, आपको ऐसा रेट आपको कोई भी नहीं देगा। वैसे जहाँ भी आपका दिल मुतमैन है आप वहाँ से ख़रीदारी कर लेना। जब मेरे पास आएंगे आपको किसी गोट फार्म की आपको जाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। अगर क्या है 200 भी बकरी चाहिए आपको आराम से आपको मिलेगी। बिस्मिल्लाह पढ़ के काम स्टार्ट करें। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया था, जब इंसान के ऊपर गुर्बत है ना, वो भेड़ बकरियों का काम स्टार्ट करे। आप काम स्टार्ट करें, बहुत ही फ़ायदा होगा, अच्छा खासा मिलेगा। अगर आप परदेश में बैठे हुए हैं मेरे भाई, आपके पास अगर इतना पैसा नहीं है, आप 2-4 लाख से 5 लाख से आप अच्छा सेटअप, अच्छा काम, अच्छा कारोबार अपने घर में अपने बच्चों में कर सकते हैं। अच्छा कारोबार करें, इंशाल्लाह आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। 45 बकरी की लाट अल्हम्दुलिल्लाह बहुत एक अच्छी लाट मैंने आपको दिखा दिया। पाकिस्तान सबसे बड़ा जो गोट फार्म ना और बिस्मिल्लाह फार्म, इस पर ये लाटें मौजूद खड़ी हैं। किसी भी तरह की आपको बकरियां चाहिए, आपको बकरियां डेरा गादी खान बिस्मिल्लाह फार्म से आपको बकरियों की लाटें मिलेंगी। बाकी चीज़ आपके सामने, हर बकरी एक से बढ़कर एक नौजवान और यंग बकरी, अच्छी क्वालिटी वाली बकरी है। अगर इसमें 10 चाहिए 5 चाहिए ना, आप मुझे बता के फिर मैं आपको उनकी अलग से वीडियो बना के आपको सेंड कर सकता हूँ, आपको वो भी आपको दे सकता हूँ। बाकी ये पूरी लाट अगर आपको चाहिए मुझे बयान लगवाएं, बाकी आपके लिए रोक सकता हूँ। एक जानवर भी इधर उधर मैं नहीं करूँगा, जो देख रहे हैं ना आपको यही जानवर मैं आपको अदा करके आपको दूंगा। बाकी चरांत करा के मेरे भाई आपको दिखा रहा हूँ, इसका मकसद क्या होता है इसमें चरांत कराने का। इसमें जानवर जो है ना सही तरह से काम फार्म और नज़र आ जाता है। अभी तक भूखे, अभी तक इनको खिलाया पिलाया भी कुछ भी नहीं है। बाकी चीज़ें आपके सामने, ऊपर मेरा नंबर मौजूद है स्क्रीन के ऊपर, आप इस नंबर पर कॉल व्हाट्सअप करें। हमारे बिस्मिल्लाह गोट फार्म का डेरा गादी खां का विजिट करना है, बहुत मुनासिब और सस्ती लाट आपको मिल रही है। अभी मेरे दोस्त अभी ना इन बकरियों के रेट कम है, इस वजह से मैं आपको कहता हूँ अभी से आप ख़रीदारी करेंगे ना, अभी आपको बहुत ही फ़ायदा होगा, इजाफा होगा। अगर यही बकरियाँ आप 1 महीने से बाद ख़रीदारी करते हैं आपको 20,000 बकरी ऊपर मिलेगी। वही बेहतर है मेरे भाई आप अभी से ख़रीदारी कर लें, क्योंकि ये बकरियाँ साल में 2 बार बच्चे देती है, 6 माह में 1 बार बच्चे देते हैं। आप थोड़ा खुद भी सोचें मेरे भाई, ये सब के सब पुराने तो गब्बर बकरियां जैसे आपके सामने बीच में ना फिर रही हैं, घूम रही हैं। इनका दूध भी अच्छा खासा होता है और बच्चे भी मैं आपको बता रहा था मेरे भाई, बच्चे देते हैं साल में 2 बार, 6 माह में 1 बार। आप थोड़ा खुद सोचें, 45 बकरी ना, 45 बकरी कितना बच्चे बनते हैं और 90 बच्चा बनता है। अगर मैं 2-2 का भी हिसाब लगाऊं, वैसे का 1 भी देते हैं, 2 भी देते हैं, 3 भी देते हैं, मैं 2 का हिसाब लगा रहा हूँ। आपको 90 बच्चा इसका ना 5-6 महीने ख़त्म कर, 6वें महीने में इसका 90 बच्चा हो जाएगा। आपकी सोच से भी ज़्यादा इस काम में बरकत है, बरकत वाला काम करें, इंशाल्लाह बहुत एक अच्छा इजाफा, एक फ़ायदा मिलेगा आपको। सिर्फ 2 दिन का मैं आपको टाइम दे दिया, 2 दिन के अंदर आप आ जाएं। सस्ती ख़रीदारी डेरा गादी खान बिस्मिल्लाह फार्म पे आपको सेल लगी है, सेल की तरफ है, आप फ़ायदा उठाएं। अभी बहुत आपको मैं मुनासिब दे रहा हूँ, सेल लगा दिया मैंने आपको। ऐसा रेट किसी गोट फार्म पे आपको रेट नहीं मिलेगा। अगर यही बकरियाँ किसी आप और गोट फार्म के थ्रू लेंगे ना, मैं आपको जो रेट दे रहा हूँ ना, फिर मैं आपको ये रेट नहीं दूँगा। और मेरे थ्रू ये बकरियाँ लेते हैं, मैं आपको यही रेट दूँगा, ये मेरी ज़बान है, आपको 1 पैसा भी आपसे ऊपर नहीं लूँगा। अगर किसी और के थ्रू लेंगे वो मेरी मर्ज़ी होगी, क्योंकि खुद हुनर हूँ, खुद मालिक हूँ बिस्मिल्लाह फार्म का, क्योंकि खुद मेरे पास बकरियाँ मुझे मिलें और फ़ायदा ज़्यादा खुद उठाएँ। ठीक है मेरे दोस्त, मैं इनका रेट बताता हूँ। रेट इनका फाइनल होगा, लाट के हिसाब से आपको एक रेट मिलेगा। अगर आप अपनी मर्ज़ी की चॉइस करते हैं फिर मैं आपको उसी के हिसाब से रेट मिलेगा। ये भी मैं आपको नहीं कह सकता 1000 या 500 या ऊपर या नीचे होगा, ऐसा भी नहीं होगा, उसी के मुताबिक होगा। अगर इसमें जो आपको पसंद भी आते हैं आप उनका स्क्रीनशॉट आप लेके सेंड करें, फिर मैं आपको उनके मुताबिक आपको प्राइस भी दे सकता हूँ। इनका जो रेट है सिर्फ मैं आपको देना सिर्फ 35,000 के हिसाब से, लाट के हिसाब से मेरे भाई आप उठाएँ 35,000 के हिसाब से मिलेगी। अगर अपनी मर्ज़ी के लेना चाहते हैं फिर उसी के मुताबिक आपको रेट मिलेगा। ठीक है मेरे दोस्त, मेरे भाई, मैंने सारा सीन आपको इसी वीडियो मैंने आपको डिटेल के साथ आपको बता दिया। अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप सब्सक्राइब कर लें, साथ ही घंटे के निशान को प्रेस करके ऑल पे कर लें, ताकि मज़ेदार वीडियो मैं अपने दोस्तों को, भाइयों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ। ठीक है मेरे दोस्त, और हमें देखिए इजाज़त। ओके, अल्लाह हाफिज़।